हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त रमन गौतम, और आज हम फिर से खेल रहे हैं पजलों से भरा हुआ गेम द डा विंची कोड। अगर आपने पहला एपिसोड नहीं देखा है तो जरूर अभी जाइए और पहला एपिसोड देखिए और फिर अगला एपिसोड देखना आइए, क्योंकि गाइस इसमें जो सीक्रेट्स बताए हैं जीजस के टाइम के, वो काफी ऐसे सीक्रेट्स हैं जो अपने को कहीं और देखने सुनने या पढ़ने नहीं मिले हैं। काफी मजा आ रहा है मुझे गेम खेलने में, बहुत पजल्स हैं इसमें। बात तो सही है। चलो तो आपका ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते अपन चलते फटाफट गेम के अंदर और देखते गेम में अब होगा क्या। चलो गाइस, तो हम फिर से गेम के अंदर आगे बढ़ते हैं अपने गेम में। हम यहाँ से हम भागे थे लास्ट टाइम, म्यूजियम से निकल गए थे बच के पता नहीं कैसे, पर चलो निकल गए। अब आगे बढ़ते हैं, अब हमें वो सिस्टर को बचाना है जिनका कॉल आया था। पर ये हम कहाँ जा रहे हैं अभी? ओके ओके, सिस्टर को ही बचाने जा रहे हैं। Where is the keystone? I say again, hitherto shalt thou come, but no farther. Then pray, sister. Oh shit! Grandfather wanted us to go to his mansion. All the clues point to there. I understand, but you heard the message from Sister Sandrine. I have to help her. Then we will have to split up for now. Pick you up a sense of peace. Robert, be careful. You too. Careful ही रहूंगा भाई, पर सिस्टर को बचाना पड़ेगा भाई, क्योंकि वो टेंशन में है यार, उसका कॉल आया था। अभी ये तो यहीं छुपा है, ये अपने को भी तो नहीं मारेगा अभी। फाइनली चलो मंदिर तो आ गए, अब यहाँ करना क्या है अंदर आने के बाद? अच्छा, सिस्टर को ढूंढना है जिनने कॉल करी है। 12 बज रहा है। ओके, ब्लॉक है ऊपर, बहुत बड़ा चर्च है गाइस मेरे ख्याल से। चर्च में आके मार के जा रहे हैं वो लोग, उन लोग को शर्म नहीं आ रही है। What happened here? मुझे क्या मालूम भाई, पता लगाना है अब अपने को। उस तो टूटा है फ्लोर। Whatever happened? It seems to have occurred right around midnight. बराबर भाई बराबर। Whoever did this must be incredibly strong. Not to mention incredibly angry. Oh shit, कौन चिल्लाया? Someone's in trouble. भाग रे भाई भाग, कोई तो चिल्लाया बहुत जोर से यार। Oh shit. मार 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 मार। बहुत जोर से मार रहे भाई। Are you all right? Who was that? So many strange things have happened tonight. I do not know who to trust anymore. So I must ask you first, who are you and why are you here? My name is Robert, and I'm a friend of Jacques Sonnier. Sister Sandrine left a worrisome message on Sonnier's answering machine, so I came to see if I could help. I am afraid that you are too late. Yo. Sister Sandrine is dead. Given the state of things, I imagine she was murdered. Yes, that furious man with the red eyes and pale skin. He wanted something, but Sister Sandrine could not or would not give it to him. He killed her in a fit of rage and tore the place apart. But he left just as angry, so I do not think he found what he was looking for. And that monk who attacked you? They came afterward, and they took some items of value and the candlestick that he used to kill Sister Sandrine. I think they were trying to hide what happened. Then they would need to silence you as well. Yes. And now you. Good point. Did Sister Sandrine mention anything to you about this? हाँ भाई बता भाई. No. But she did do some very strange things earlier this night. She is usually a very open and warm person, but she was acting unusually secretive. What did you see? She went to pray at the Stations of the Cross, which is a regular occurrence here, but it was not in the proper order, which is very strange. Then she went down into the crypt, and I have never seen anyone go down there before. Mainly because it is always sealed. I looked around, but I could not find the way to open it. Did you notice anything else? Anything at all? Well, I did not think much of it, but she was also carrying around a flask of oil. That is all I can think of. Oil था उसके पास. Thank you, sister. Margarita. Sister Margarita is my name. Margarita. I'm going to see if I can find out what Sister Sandrine was doing. I may need your help later, Sister Margarita. Is there a safe place you can hide here? My room is next door. The lock is sturdy. Knock when you need help, and I will assist if I can. Oh, and if you hear the Latin chants, be wary. The monks are nearby.
भाई यार मॉन्क्स भी है यहाँ पे, यही वाले आदमी साले, ये क्यों है यहाँ पे, क्या है ये, जरा देखा जाए अब इसको। एक्चुअली सिस्टर के ऊपर अटैक किए लोग ने, मार डाले और मर्डर वेपन भी छुपा लिए हैं, और ये अब हमको मारने वाले हैं। It's the monk I knocked unconscious. He's wearing some sort of outfit, but all the cloth is tightly bound. That might be to stop the cloth from rustling when he's moving. Okay. ये लोग पता नहीं कौन है, और कुछ हमारा यूजफुल यहाँ? This should come in useful. भाई ये तो यूजफुल आएगा, ये बहुत भरते हैं वो लोग। तो लोग जब भरेंगे तो इससे हम यूज कर सकते हैं। चलो यहाँ पे कुछ और हमारे काम का मेरे ख्याल से नहीं है। ओके ये बाहर जाने का रास्ता है, ये भी कहीं का रास्ता है। ये पहले सिस्टर को अपन चेक कर लेते हैं, और यहाँ पे चेक कर लेते हैं कुछ है तो नहीं। सही सिस्टर की बॉडी। There's a note in her hand. Four phone numbers. And there's a fleur-de-lis symbol on it. Sister Sandrine must have been calling members of the Priory of Sion when she was attacked. Ah, I thought so. That Jacques Sonnier's number at the Louvre. More proof that Sonnier was a member of the Priory. यानी वो मेंबर था प्रायोरी का, इसलिए सिस्टर ने कॉल करी थी उसको। ओके ये एग्जामिन कर सकते हैं हम। Poor Sister Sandrine. It looks like someone hit her with a heavy object. What kind of monster would do this? यार why? ये तो मैं भी सोच रहा कि क्यों मारे हैं उसने। ये क्या है राइट हैंड? She seems to be reaching out towards something. Something under her bed? वो कुछ अपने बेड के अंदर देखने की कोशिश कर रही थी पहुंचने की। देखते हैं अपन एग्जामिन करके कुछ है क्या उसके बेड के नीचे। कुछ है। ओके खुला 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 खुला, उसके बेड के अंदर कुछ है, कुछ तो मुझे दिखा यहाँ पे। ये अजीब सा है कुछ यार। I need to move the tiles to form a word. अब टाइल्स को मूव करना है, ये एक और पजल आ गई। अब ये वर्ड बनाना है, कौन सा वर्ड? मैं खसकाते ही जा रहा हूँ बस। अभी हो गया, अभी दुप्पल में हो गया, पता नहीं क्या किया पर हो गया। अच्छा हमको सिखा रिया है। चलो देखते क्या है इसके अंदर। ये क्या है, क्या लिखा है? JRU, पता नहीं अजीब सा लिखा हुआ तेड़ा। हाँ JRU ही है। ये काम आएगी टाइल अपने शायद तक आगे। यहाँ पे कुछ और हमारे काम का। ओके ये एक लेटर दिख रहा है, नोट। Matthew 7:14. It's obviously a passage from the Bible, but the numbers are bold. Maybe they have a double meaning. Okay, double meaning है ये words को, क्योंकि bold letters में लिखा हुआ है। कुछ और हमारे useful यहाँ पे, और कुछ भी useful नहीं है यहाँ पे, और कुछ examine के लिए हमारे। Okay, इधर कुछ है, ये एक lock है यार। There's a priory symbol on this armoire, but it's locked. I need to open it. There may be some clues to Sister Sandrine's involvement with Sonnier in the priory. सही बोल रहा भाई, पर अभी lock की चाबी कहाँ से लाऊँ मैं? ढूंढना पड़ेगा यानी। चलो बाहर ही चलते हैं। किस तरफ पर? इस तरफ सिस्टर का रूम है, ये तो बाहर जाने का रास्ता है। वो सिस्टर ने बोली थी कि नॉक करना अगर कुछ मेरी हेल्प चाहिए तो, करके देखते हैं। It's Robert. Oh good. I just remember that Sister Sandrine was carrying around two statues. They might be related to what she was doing tonight. I'll see if I can figure it out. Thank you. वो दो स्टैच्यूज लेके घूम रहे थे सिस्टर, अब पता नहीं कहाँ मिलेंगे, ढूंढते हैं। More monks. Oh shit. I think they're looking for something. I just hope it's not me and Sister Marguerite. बाबा अपने को ही ढूंढ रहे हैं वो, और किसको ढूंढेंगे यहाँ पे? उसको बिछाना पड़ेगा अपने को प्यार से। मार देता हूँ इसको प्यार से। मारने का तो दे रे। मर गया गया गया, एक ही बार में गया। बब्बा एक ही बार में साफ किया मैंने इसको। और कोई तो नहीं है आगे कोई डोर? ये ओपन करने नहीं दे रहा है। ये कुछ दिखा रहा है। The chap symbol system. The French used this in the late 18th century to telegraph messages from one town to the next. Okay. ये कुछ सिंबल्स हैं जो शायद तक हमको बाद में काम आए, तो बाद में काम आएंगे, पर मैं फोटो खींच के रख लेता हूँ इसकी, ताकि अगर कुछ भी काम आम आए, क्योंकि अभी कुछ भी करने नहीं दे रहा है, तो मैं फोटो खींच के रख लेता हूँ। A few moments later. Done. हमारा काम हो गया। अब कहाँ जाना है अपने को? इधर एक रेड गेट भी है, इधर जाने दे रहे क्या? नहीं अब यहाँ कहीं नहीं जा सकते हम। कोई नहीं कोई नहीं, कोई तो रास्ता होगा। एक रास्ता ये भी है नीचे, और एक ऊपर भी है, ऊपर वाला भी चेक किया जाए। चलो यहाँ पे कुछ है क्या हमारे लिए यूजफुल? ये तो सिस्टर का रूम है। चलो आगे देखते हैं अब हम।
ये बालकनी जाने का दे रहा है, देखते हैं यहाँ क्या है। नीचे तो कुछ नहीं दिख रहा है, इधर ही चेक करते हैं अब हम आगे। ये यहाँ पे कुछ है, एग्जामिन ऑयल सिस्टर लेके घूम रही थी, उसने बताई थी ऑयल। सिस्टर मार्गरेट मेंशन्ड दैट सिस्टर सांड्रीन वाज कैरिंग लैंप ऑयल विद हर बिफोर शी डाइड, दिस कुड बी इंपॉर्टेंट। होगा ही होगा। ये क्या है, बोल्ट कटर, ये भी काम आएगा यार। कुड दिस नॉट बी यूजफुल। चलो ये भी अपने काम की चीज है। देखो दो काम की चीज मिल गई, कुछ और नहीं। चूहा था एक नीचे, चूहे तो आना मत, मेरे को डर लगता है। चलो यानी यहाँ का काम खत्म, वो जो दूसरा रास्ता है अपने को वहीं जाना है, फटाफट पहुँचते अपन उधर। अब वो दूसरा रास्ता किधर था, ये यहीं पे था। चलो ये है अपना दूसरा रास्ता, चलो यहाँ से चलते अपन। अब ग्राउंड फ्लोर में आ गए जहाँ से अपन ने गेम में एंटर किए थे, अपन आ गए चर्च में एकदम नीचे अंदर। अबे हाउ केयरफुल तो मैं हूँ, पर ये इतने सारे क्यों आ रहे हैं, तो समझ में ही नहीं आ रहा है। तेरी तो मर जाओ, तेरी तो ये अच्छा एक ही बार में लोग डेड होते जा रहे हैं। ये यहाँ पे कुछ दिख रहा है ऑयल का, और आगे भी पहले मैं चेक कर लेता हूँ, और कुछ मेरे काम का कुछ भी नहीं दिख रहा है, और कोई है तो नहीं इधर। वो आगे कोई दिख रहा है मुझे पापा, ये एक डोर भी दिख रहा है। This must go down into the crypt below Saint Sulpice. Okay, यही सिस्टर गई थी, उन्होंने बताए थे, तो अपने को अब हैच ही खोलना है। पर यहाँ पे मुझे एक दिखा है बंदा, इसको भी पीछे से ही मेरे को करना पड़ेगा डाउन, क्योंकि अगर पलट गया तो ये मेरे को डाउन कर देगा। किधर गया रे, ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा। अबे एड़े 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 एड़े, मैं एड़ा बन गया रे पापा। अब इसको लड़ाई करो इससे जबरदस्ती का, तो हाला मारना पड़ेगा। पीछे से ही मार लेता तो अच्छा रहता, पर अभी पूरी फाइट लड़वाएगा मेरे से। ये पूरी फाइट मत लड़ा रे भाई मेरे को, तू मर जा मर जा। ओ लास्ट टाइम से अच्छी फाइट कर रहा हूँ, पर मैं मार मार मार, मर जा रे मर जा मर जा। अभी तो मर ही नहीं रहा है, ये बहुत ताकतवर बन चुके क्या आप साले। ये तो बड़े हैवी वाले पुलिस वाले तो निपट जा रहे थे, ये निपट ही नहीं रहा है। अब तो मर जा भाई, गया। अबे तो अब क्या, मैं क्या डेड बॉडी ही छुपाते रहूं, वो मेरे से ना हो पाएगा। मुझे कुछ और चाहिए अब, कुछ तो यहाँ पे और भी सीक्रेट्स होंगे, पता नहीं कहाँ पे होंगे अब, पर फिर भी चेक तो करना ही पड़ेगा। ये एग्जामिन मैं कर चुका हूँ, ये है कुछ। थक ही जाता है बे तू। Someone smashed through the floor here and probably found this stone. ओके, किसी ने फ्लोर को स्मैश किया और कुछ जो चाहिए था वो लेके जा चुका है यहाँ से ऑलरेडी। यानी यहाँ पे तो अपने काम का कुछ नहीं बचा है, इधर भी कुछ नहीं है, इधर अपने इसको मारे। कुछ तो ढूंढना है अपने को यहाँ पे, अभी जल्दी जल्दी ढूंढता हूँ मैं। ये कुछ भी नहीं दिखा रहा है, यहाँ पे कुछ एग्जामिन दिए नंबर्स है वाइज, इसको नंबर वाइज ही एग्जामिन करेंगे तो अपने ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पे कुछ मिला, कुछ भी नहीं है, खाली पड़ा है ये। अब पता नहीं और क्या है यहाँ पे, एक मिनट, यहाँ पे भी कुछ दिख रहा है। की मिल गई, आई वंडर व्हाट इट्स फॉर। अरे ये ऊपर के फ्लोर की की है रे भाई, वो जो सिस्टर का वो था वहीं की मिल गई हमको। चलो वहीं चलते हैं अपन फटाफट, और उधर ही देखते कुछ है क्या। ये यहाँ पे कुछ सिंबल चमक रहा है, चमक रहा है चमक रहा है, यहाँ पे कुछ हो सकता है, यहाँ पे कुछ है क्या। ये कुछ है कुछ है। अच्छा ये सीक्रेट्स हैं जो मिलते रहते, एक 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 और मिल गया अपने को। कोई नहीं चलो, ये मिला अपने को, अब और कुछ भी मिलेगा ये अपने को ढूंढना पड़ेगा बस। यहीं से अपन स्टार्ट करते हैं, जो वन से पढ़ने का दिया था पूरों को अपन एग्जामिन कर लेते हैं, वन से लेके जो भी जितने भी हैं वो करना ही पड़ेगा अब तो अपने को। This station represents when Jesus was condemned to die by Pilate. Pilate called out, "Behold your king." It still amazes me that people don't know that Jesus was condemned to die because he threatened the power of the Caesar. He was a descendant of Solomon, which meant that he rightfully could have claimed power as king of the Jews. That certainly stirred up the Romans. ये यानी गाइस, जीजस को क्यों मारा गया वो बताया गया इसमें अपने को, पर क्यों ऐसे क्यों मार दिए। अब ये सीक्रेट्स यहीं मिलेंगे गाइस अपने को। चलो This depicts Jesus carrying the cross he was to be crucified on. It's made of a sturdy and most likely heavy wood in the shape of a T. This was known as the Tau cross, okay. And much later Saint Anthony's cross. Okay. The traditional Latin cross that most pictures depict Christ carrying didn't become prevalent until the 3rd century. बाप रे, ये सब क्या क्या है यहाँ पे? सेकंड वाला भी हो गया,
थर्ड कहाँ है, थर्ड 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 थर्ड, काफी सारे सीक्रेट्स खुल रहे हैं गाइस, रिवील हो रहे हैं जो जीसस के साथ हुआ उसके बारे में। This station shows when Jesus first fell while being forced to carry the crucifixion cross to Golgotha. Some people don't know that Jesus was actually tortured before his crucifixion as well. They whipped him within an inch of his life using a scourge or lead-weighted whip. I doubt anyone could stand after that kind of abuse. हाँ यार, मतलब इतना, मतलब उनके साथ बुरा बुरा किया है यार जीसस के साथ, पर क्यों किए मुझे आज भी समझ में नहीं आ रहा है। चलो अपन नेक्स्ट और आगे की स्टोरी अपन देखते हैं। नंबर 4 ये रहा स्टेशन, सब पता करना पड़ेगा अपने को भी। This station depicts Jesus meeting his mother, Mary, or the Virgin Mary as she is better known, on his way to Golgotha. ये आज भी एक राज है कि जीसस की मदर कौन थी, मैरी जो वर्जिन मैरी है या फिर एक और मैरी थी, मैंने पढ़ा हूं। अब उनकी मदर कौन थी ये पता नहीं है, अपन आगे पता करते हैं। With the cross being too heavy for Jesus to continue, the Roman centurions picked Simon of Cyrene from the crowd to carry it. He's named in several of the Gospels, so it seems likely to be true. Though there's no background history for Simon before or after the events of the crucifixion, other than that he had two sons, Alexander and Rufus. मतलब साइमन के बारे में कोई हिस्ट्री पता नहीं चली, वो इवेंट के बाद सिर्फ उसके बेटों का नाम पता चला, अलेक्जेंडर और रूफस। पता नहीं क्या चल रहा है यार यहाँ पे, अपन आगे और एक्सप्लोर करते क्या है यहाँ पे। This isn't mentioned in the Gospels, but it's from the apocryphal writings. Veronica was someone who said Jesus cured her blood disorder. She came to his trial to claim Jesus was innocent. When Jesus walks by her, she wipes some of the spit and blood from his face, and it said his image was left on the cloth she used. One of the very few acts of kindness he experienced during his crucifixion. यानी ये अकेली ही थी जिन्होंने बोला था कि जीसस इनोसेंट है और उनका ब्लड वगैरह भी पहुंचा था। यार मतलब जीसस के साथ क्यों किए थे ऐसा पूरा, मतलब गेम खेल के अपने को पता चलेगा यार आपको। Here, Jesus falls again. At this point, he was not carrying the cross anymore as the Roman centurions had given it to Simon of Cyrene, but he had been whipped nearly to death. गेट यार, मतलब कितना, मतलब टॉर्चर किया गया है यार जीसस को, बहुत बुरा। एक ही यहाँ पे ताला लगा हुआ है, ये खुलेगा जरूर, पर पहले हम पूरी स्टोरीज चेक कर लेते हैं। ये तो अपन चेक कर चुके हैं, हो चुका है, आगे और मिलेंगी अपने को स्टोरीज है यहाँ पे पूरी जीसस की। और मुझे आज पढ़ना ही है कम्प्लीटली स्टोरी की क्या हुआ है एक्चुअल में। ये आगे अपन नेक्स्ट। Here the women of Jerusalem lament for Jesus. In the Gospel of Luke, Jesus makes an odd prophecy where he tells the women not to weep for him, but for themselves and their children. For the days are coming when those who never had kids will think they are blessed. Many tried to attribute this to later plagues, but it seems more likely to me that if I were about to die, my outlook on life would also be pretty bleak. मतलब वो लोग अपने आप को बहुत खुशनसीब मान रहे थे जिनके बच्चे नहीं, क्योंकि जीसस के साथ ऐसा ऐसा हुआ। मतलब काफी यार वो अजीब सी है स्टोरी आ रही है, मतलब बहुत बुरा लग रहा है। Jesus falls for the third time in this depiction. गेट यार, थर्ड टाइम उन्होंने फॉल किए थे, ये फोटोज बनी हुई है पूरे चर्च में, पूरी स्टोरी दी हुई है यार जीसस के बारे में। शिट यार। Once they got to the place of the skull, Golgotha, they stripped Jesus naked, the final humiliation. They even gambled on who would get his undergarment. तब जीसस को पूरे कपड़े उतार दिए गए थे, नेकेड कर दिया गया था, और कौन करेगा ये भी चूज कर रहे थे। शिट यार, ये बहुत ज्यादा बेकार हो रहा है जो भी हो रहा है यार। और देखते आगे अपन। The actual nailing to the cross takes place at the 11th station. I often wonder when I hear cases of stigmata, why people bleed through their hands. It was scientifically proven that in order to be able to hang from the cross, the nails are put through the wrists between the bones of your forearm. Nails through the hands simply wouldn't hold. Wait, यार पहले उन्हें हैंड पे ट्राई करें खिल्ला ठोकने की, फिर उसके रिस्ट में बोन्स को फाड़ के। शिट, बहुत ज्यादा बुरा किया यार लोग, क्या करना चाह रहे थे ये लोग, बहुत ट्रेजिकल स्टोरी है। Matthew, Mark, Luke and John all tell of Jesus's death on the cross. They also agree that Jesus called out, God, God, why have you forsaken me? It's obvious to me that someone calling this out is not a God, but it's also irrelevant. Jesus was a good man and he died because of politics, not because he did anyone harm. मतलब ये स्टोरी के हिसाब से ऐसा है कि जीसस एक अच्छे आदमी थे, गॉड नहीं थे, नहीं तो वो गॉड को ही नहीं पुकारते, और उनकी डेथ इस वजह से नहीं हुई कि उन्होंने किसी को हार्म किए, इस वजह से हुई क्योंकि वो पॉलिटिक्स के खिलाफ थे। यार पॉलिटिक्स तो अभी भी बहुत गंदी चली आ रही है अपने यहाँ।
मतलब हर सेंचुरी में हर कंट्रीज में पॉलिटिक्स ही सब कुछ खराब कर रही है. They took Jesus's dead body down from the Tau cross and presented it to Mary. Both the Virgin Mary and Mary Magdalene were present there. And that's all that we can really know. Scholars to this day still debate who the body was given to. डेड बॉडी किसको दी गई है वो आज तक नहीं मालूम, वर्जिन मैरी को या फिर जो एक और मैरी थी उनको. ये बहुत अजीब सा ट्रेजिकल केस हुआ है यार, ये लास्ट से शायद तक देख लेते हैं अपन. The burial of Jesus is covered in the Gospels, but only Mark and Matthew mention that both Mary, his mother, and Mary Magdalene were there. It's funny how the Bible is written from so many contradicting points of view, yet people still believe it to be true, word for word. यानी अब मैं ऐसा बोलना नहीं चाह रहा हूँ, पर इनके हिसाब से बाइबल में जो लिखा है वो पूरा करेक्ट नहीं है. अब ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये वहाँ पे ऐसा लिखा हुआ आ रहा है. कोई नहीं, अब मैं आगे और एक्सप्लोर करता हूँ, क्योंकि मुझे चीज़ें और भी है सारी यहाँ पे मिली नहीं है बहुत सारी चीज़ें. और उधर एक डोर था जो हम काट सकते थे, अब मैं वो डोर को ही काटता हूँ जाके सबसे पहले, क्योंकि अब हमारा वही बचा हुआ है ये रहा. इसको अपन ने काटे नहीं है, यहाँ पे रास्ता दिया और अपने पास बोल कटर है. अबे बे थक ही जाता है. हाँ बेटा मैं कर देता हूँ, अभी कट द चेन, रुक जा. यूज काट चेन. बहुत अच्छा, ये भी करना ही पड़ेगा कि अपने को ही सब कुछ अपने को ही करना है, तो ये क्या करेंगे मेरे को ये बता दो. हो गया. चलो अपन खोलते हैं अब इसको. यहाँ पे क्या है भाई बता दो हमको जरा. ये ऊपर जा रहे हैं अपन, क्यों ऊपर क्या है? चलो चेक तो करना ही पड़ेगा. ओके ये कुछ पड़ा है. This looks useful. ये useful ही है, जब मारते हैं तो यही काम आती है भाई अपने. और क्या है यहाँ पे? कुछ एक ही बस ये मशीन सी दिख रही है मुझे, कुछ ऑपरेट करने नहीं दे रहा है. ये यहाँ पे कुछ है, देखते हैं अपन क्या है अब. It's set to 12 o'clock and doesn't seem to be moving forward. I wonder if it was broken recently or just never worked. Or maybe it isn't used for telling time at all. यानी जो क्लॉक अपन ने एंटर करते समय देखी थी, ये टाइम दिखाने के लिए नहीं, इसका कुछ सेंस है. चलो अपन चेक करते इसका क्या है. टाइमिंग्स अपने को मिलानी पड़ेगी अब. ये नहीं है टाइम, ये नहीं है टाइम. काफी टाइम लगने वाला है ऐसा मुझे गाइस पता है, पर मैं एक्चुअल टाइम आपको एंड में दिखा दूंगा. A few moments later. ये एक्चुअल टाइम गाइस ये है. This was too well hidden to not be important. एक्चुअल टाइम था 3:35, जिससे ये ओपन हुआ. तो आप लोग याद रखना जब भी आप लोग खेलोगे, मुझे तो काफी टाइम लगा. ये एक और प्लेट मिली है, इसमें AEM लिखा हुआ है. अब पता नहीं कौन सी किस चीज़ के लिए काम आएगी. चेक पॉइंट तो मिल गया है, चलो एटलीस्ट हमारा यहाँ का काम भी हुआ. अब आगे बढ़ते. जीजस की स्टोरी यार काफ़ी मतलब सैड है, उनके साथ अच्छा नहीं किया यार सबने. अब यहाँ ओह शिट, ये एक मॉन्क आ गया यहाँ पे और अब ये मुझे रोकेंगे. शिट एक मॉन्क है यहाँ पे, मैं उसको मार देता हूँ. एक उधर भी है पर ओह शिट, दो दो मॉन्क्स हैं यहाँ. एक ये रहा, एक वहाँ उसके सामने भी है. अब मैं कैसे कैसे लड़ूँ मेरे को तो समझ में ही नहीं आ रहा यार. पर E2 वॉल एम्बुश दिखा रहा है, मैं ऐसे करके मार पाऊँगा क्या इसको? और वो दोनों पास पास में ही छे, ऐसे तो मैं मार ही नहीं पाऊँगा. दोनों का अलग अलग होने का रास्ता देखता हूँ मैं. ये पड़ी इसको, पर ये मरा ही नहीं साला. ये मरा नहीं तो अब इससे करनी पड़ेगी लड़ाई. जल्दी चले जाती यहाँ से. अबे एक गलत हो गई मेरे से, उस चक्कर में मेरे को मारेगा ही मारेगा मालूम. ये देखो पर मर जा बे. कर गया भर गया, पर इसको आउट ऑफ साइट कर दो बोल रहा है वो, क्योंकि कोई देखे उससे पहले. इसको ड्रैग कर देते. एक और था यहाँ पे मॉन्ग जो यहीं कहीं घूम रहा है, मुझे उसको भी फिनिश करना ही पड़ेगा, नहीं तो वो मेरे को फिनिश कर देगा. एक और मॉन्ग कहाँ गया बे? वो रहा. बेटा तेरी भी धज्जी उड़ाता हूँ तो रुका भी, पीछे से उड़ाता ही छू इसको भी मैं. कहाँ गया ये रहा. ये एक ही बार में मर जाने थे भाई को. भाग तेरी तो. गया. अब यहाँ पे और क्या सर्च करने का अपन देख लेते आराम से, और नहीं तो अपने को की तो मिली छे ऊपर के, अपन ऊपर निकल जाएंगे सीधे यहाँ से. यहाँ पे कुछ है गाइस, ये टाइल दिख रहा है, ये भी कुछ मुझे दिख रहा है और ये भी दिख रहा है. ये क्या? पहले तो ये देखने दो. There's a chapter marked here. There were two eclipses in 1745. One was on October 4th and the other on April 11th. According to this book, the 11th of April would also have been the night of a full moon,
which was said to be when Jesus was resurrected. That's why Easter is celebrated the Sunday closest to the night of a full moon. ओके, तो आपको ये तो पता चल गया कि ईस्टर क्यों बनाया जाता है और अप्रैल 11th है कुछ कहानी. अब यहाँ क्या है? This looks like a modified form of Latin, kind of like Old English. It mentions a summer eclipse in the year 1745. ओके, यहाँ पे हमको क्या करना है? अपडेट करने का दे रहा है शायद तक. ओके, ये मंथ आ रहे हैं. अप्रैल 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 आ गया और 11th आएगा. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. डन, वाला कुछ तो मिला. क्या मिला? पर अभी सामने खुला कुछ. ये यहाँ पे क्या खुला है? ये कुछ दिख रहा है मुझे. अरे स्टैच्यू है ये तो यार, जिसमें जीसस पकड़े हुए हैं. I think it's a statue of Jesus carrying the cross. कैरिंग द क्रॉस वाला स्टैच्यू है ये, कहीं तो लगेगा. एक मिनट, अब अपने को चलना है कहाँ? सिस्टर के पास. सिस्टर कहाँ गई हमारी? इधर ऊपर जाना पड़ेगा अपने को. यहीं से रास्ता होना चाहिए शायद तक. हाँ, यही है, यही है. अपने को चाबी मिल गई ना वहाँ की. वो चाबी जो मिली ना, वो चाबी से अपने को कुछ तो यूज करना ही होगा. चाबी इधर से मिली थी. चलो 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 चलो. किधर की चाबी? सिस्टर कहाँ पे? सिस्टर ये रही, यहीं पे कबर था जिसकी की मिली अपने को. ये की पे अपन यूज कर देते हैं. वो ये रही की. कुछ तो मिलेगा कुछ है यहाँ पे. ओके, ये एक और अपने को स्टैच्यू मिला यार. ओके, ये काम तो आएंगे कहीं ना कहीं. एक जीजस का लेटा हुआ स्टैच्यू मिला है, एक क्रॉस को ले जाता हुआ स्टैच्यू मिला है. दो स्टैच्यू मिले, वो दोनों नीचे जो अपन ने पड़े हैं ना अभी, वो वहीं पे काम आएंगे कहीं ना कहीं. चलो, क्योंकि नीचे जहाँ पड़े हैं मुझे पक्का डाउट है कि वहीं कहीं लगने वाले हैं. बस मुझे याद नहीं है मैंने कहाँ पे क्या क्या पढ़ा था, पर याद कर लूँगा मैं जल्दी जल्दी, क्योंकि एक बार मैं पढ़ चुका हूँ तो मुझे इतनी प्रॉब्लम तो जानी नहीं चाहिए अब इस बार. ओके, तो कहाँ से स्टार्ट किए थे अपन ने? ये रहे 1, 2. जीजस जहाँ क्रॉस पकड़ के कर रहे थे वो कौन सा नंबर था? 3. ये 5 आ गया, 6 आ गया, ये 7. मेरे ख्याल से 7th पे ही जीजस क्रॉस पकड़े हुए हैं. एक यहीं पे लगेगी शायद तक टाइल, मुझे पता नहीं. ये यहाँ पे नॉच ऑन द शेल्फ. हाँ, नॉच ऑन द शेल्फ. अब ये यूज लग गई, बस सही निकले, क्योंकि मैंने पढ़ पूरा लिया तो उसके हिसाब से जो पढ़ा हूँ वो वैसे ही होना चाहिए. और एक लास्ट में जहाँ पे जीजस की लास्ट में बॉडी उनकी मदर्स के पास रखी हुई थी, वहीं पे होना चाहिए लास्ट वाला. अबे ये थक पहले जाता बहुत जल्दी पे. थक मत इतने जल्दी, तू थक जाएगा तो मैं कैसे जल्दी जल्दी पहुँचूंगा अपने टास्क पे. अच्छा, मैंने स्टोरीज पढ़ लिया था गाइस पहली पूरी, पर आप लोग नहीं भी पढ़ोगे तो चलेगा. अगर ये मेरा करेक्ट निकला तो आप लोग को डायरेक्ट 7th और ये यहाँ पे लगाने लाके लास्ट वाले में, तो आप लोग को इतना प्रॉब्लम नहीं जाना चाहिए. अगर करेक्ट हुआ तो मेरी चीज़ है. Yes, voila! Correct kar diya maine. So that's where Sister Sandrine went in secret tonight. Now I just need to find out why. हाँ, बस हमको पता लगाने कि क्यों गई थी सिस्टर वहाँ नीचे अंदर. फटाक से चलते और पता लगाते अपन भी कि नीचे क्यों गई थी सिस्टर. खोलो डोर. ये यार बड़ा डिफिकल्ट टाइप का दे देते हैं. ओके, ये ऐसे करना है अपने को. ये बड़ा वो टाइप का यार, ये बड़ा अजीब सा डोर खोलने का फंक्शन दे दिया माउस से मालूम. अबे जल्दी खोलना रे भाऊ. हाँ, खोला खोला खोला. चलो एंटर करो. The crypt here is actually the original church of Saint Sulpice. When it fell into disuse, it ended up under layers of dirt. They built the new church on top of it. यार एक्चुअल चर्च ये है, बाद में ऊपर वो रेनोवेट हुआ एक्चुअल चर्च, लेकिन ये है. शिट, ये क्या लफड़ा है यार. यहाँ पे कुछ है, कुछ तो है. ये क्या है? ये एक और सीक्रेट ही होगा, क्योंकि डाविंचेस क्या है, ऑन्टिप और पता नहीं क्या है. हाँ, सीक्रेट ही था ये, अपने को चाहिए ही था. अब ये टेक. इधर कुछ एग्जामिन? नथिंग टू एग्जामिन हियर. इधर कुछ एग्जामिन? दिस कुड बी हैंडी. बैंडेज ही बैंडेज दिए जा रहे हैं ना. बहुत मार पड़ने वाली क्या हमको? पहले क्लियर कर दो ना भाई, अगर पढ़ने वाली तो. ये क्या है? कुछ सिंबल बना हुआ है. और ये क्या है इधर? एक मिनट. These oil lamps were used to tell stories centuries ago. You could insert different panels into them to project an image on the wall. Okay, वो जो panels मिले हैं वो कोई ना कोई use के ही हैं. यानी एक panel तो यहाँ जाएगा अपना. कौन सा panel जाएगा? ये copper है. Bronze शायद तक यहाँ जाना चाहिए. Perfect बोल दिया उसने, यानी सही जगह गया है.
और यहाँ पे बचा वाला ही जाएगा ऑब्वियसली। तो अपन ट्राई करते हैं, ये रहा अपना कॉपर। नेक्स्ट लग गई। नेक्स्ट पार्ट क्या है? अच्छा ऑयल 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 अपन ने पहले ले लिए थे, ये रहा ऑयल। क्या अब मैं लाइट जला सकता हूँ, मेरे को लाइट भी जलानी है मेरे पास। अच्छा तो ये मैच बॉक्स पहले से अपने लिए इसलिए दिया सेकंड स्टेज के लिए। Job, professor. It looks like the beginning of a message. If I light all the lamps, maybe I can decipher it. Okay, यानी पूरे लैंप्स में अगर अपन लाइट जला देंगे तो कुछ अपने को दिखेगा वहां पे, बस मैचेस खत्म ना हो जाए। On the right track. On the right track बोल रहा है वो अपन है। लास्ट वाली बस बची है, ये वाले में और आग लगा देते हैं। बस ये मत बोल देना एंड टाइम पे मैच बॉक्स खत्म, क्योंकि चांस में ऐसा होता है। वर्किंग हो रहा है। Jerusalem. Jerusalem, I wonder what this is for. अब जुरूसलम ये जो जला है, मैं इसका क्या कर सकता हूँ? कुछ एग्जामिन करने देना है, स्क्रैम्बल करना है या यहीं कुछ करना है? नहीं, यहाँ पे भी ओवर दे दिया है, तो अब मैं जाऊँ कहाँ? ओके ये कुछ दिख रहा है पीछे पीछे पीछे, यहीं पे कुछ करना है मेरे ख्याल से मेरे को। ओके ये इसको धक्का मार रहे हैं। चलो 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 चलो, ये सिम्बल्स वो ऊपर वाली सिम्बल्स है गाइज, मैं आपको बता सकता हूँ बहुत अच्छे से देख के कि ये वही सिम्बल्स हैं। अच्छा वो मैंने फोटो खींच के रख लिया था, क्योंकि मुझे पूरा जेरुसलम लिखना है, यानी अब शायद तक यही चीज हो सकती है कि मुझे जेरुसलम लिखना हो। These buttons on the wall have familiar symbols on them. Okay. I wonder if there's a pattern. पैटर्न है बेटा, ऊपर देखे थे अपन ने, तेरे को याद नहीं पर मेरे को याद है पूरा पूरा। अभी मेरे को सिर्फ वर्ड्स जो है ना वो चेक करने के कौन से वर्ड्स हैं, तो मैं पट से बना लूंगा। जे के लिए क्या है? जे सबसे पहले ढूंढना है, जे का सिम्बॉल है ये वाला। अच्छा मैंने ऊपर फोटो खींच लिया था तो मुझे क्या एक्चुअली सिम्बॉल्स याद है। जेरा, जे के बाद अपने को क्या ढूंढना है? ई। अब ई का सिंबल कहाँ है? ये रहा ई। अब ढूंढना है आर और फिर यू। आर का सिंबल है ऐसा वाला, आर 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 आर, यही है। यू नीचे झुका हुआ है ऐसा, यू ये है, यू ये है। काफी कंफ्यूजिंग है। अब ढूंढना अपने को एस ए। एस कैसा है? एस नीचे इस साइड झुका हुआ है, ये रहा एस। अब ए और एल ढूंढना है। ए तो बड़ा सिंपल टाइप का बना हुआ है, पर कहां है? ये रहा ए। अब एल ढूंढना है, एल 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 कहां गया बाबा? एल ये वाला है, ये रहा एल। और क्या ढूंढने का बच्चा है? एल के बाद ई एम। ई फिर से, ई कहाँ से ढूंढू दोबारा मैं? एक बार तो ढूंढ के लगा दिया हूँ ई। ई का फिर वही साइन है, हाँ ये रहा सेकेंड ई, यानी डबल डॉट बने हुए हैं। और अब लास्ट एक ही बचा होगा, यही एम होगा, पर फिर भी मैं कंफर्म कर लूंगा कि गलत ना हो, यही एम है। यस, अच्छा हुआ फोटो खींच के रखा था, काम बन गया मेरा फोटो खींचने से, कुछ तो मिल गया। इसलिए मैंने मोबाइल रखा था, फोटो खींचते गया था। The entire list of priory grand masters up to this very year. Grand masters, बहुत बड़ी बात है। ये लिस्ट grand masters की है। Here's Jackson year. It all makes sense now. He wasn't just a member of the priory of Sion. He was the grand master, and in his dying moments, he had to pass on the secrets of the priory or lose them forever. वो grand master था। हम सोच रहे थे वो member है, पर वो बहुत बड़ा, मतलब उनका वो था, बाप रे शिट। अब क्या होगा? इतना तो सॉल्व कर दिया, इसके आगे करना क्या है? Whoever killed Sonier wanted to know those secrets, and Sonier sent them here to throw them off. Okay. The clues that Sophie are following are taking her right into harm's way. The kind of ingenious zealot that could find and kill the priory elite will certainly be able to find her as well. वो लड़की को भी ढूंढना चाहते हैं वो लोग। Oh shit! I should stay out of sight. Monks आ गए। मॉन्क्स आ गए, मॉन्क्स बच के ही निकलना पड़ेगा, नहीं तो अपन निपट ही जाएंगे भाई। छुप जाओ, छुप के ही रहता हूं मैं, तो ज्यादा अच्छा है मेरे लिए। पीछे हो जा, पीछे हो जा, वो आ रहा है मॉन्क इधर, छुप के ही चलना पड़ेगा अपने को। ये मॉन्क ढूंढना ले मेरे को बस, अभी मत आ इधर, मत आ मत आ मत आ, भाई भाई दूर जा तू। रुक गया रुक गया रुक गया, मारू क्या इन लोग को?
मार देता हूँ साले को, मेरे को जबरन ढूंढ रहा है ये, मारता ही छू इसको मैं, पर इसको मारने के चक्कर में मैं ही ना निपट जाऊं, मेरे को ऐसा। ओ नहीं, दो है वो, भागो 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 भागो, दो दो है, मैं रिस्क नहीं ले सकता गाइस, मेरे को मरना नहीं है क्योंकि मेरे को भागना है यहाँ से। अबे तो भागना, those monks are everywhere now, I don't think I can get out the front door anymore, sister Marguerite probably isn't safe either, I should go and check on her। अब फ्रंट डोर से तो हम नहीं जा सकते, क्लियर हो गया, क्योंकि ये हर तरफ है, और हमको सिस्टर मार्गरेट को भी बचाना है क्योंकि वो भी अकेली है, नहीं तो वो भी फंस जाएगी। अब ये मॉन्क इधर उधर होए तो मैं जाऊं आगे और इसको मारूं सबसे पहले। अबे तो इधर ही आ रहा है, अबे सर्कस, और भी तो नहीं है ना, अभी तो एक ही दिख रहा है फिलहाल, अभी एक और है वो दूर में घूम रहा है यार, ये वाला, ये इधर गया इधर गया इधर गया, इसको तो पिच्छू से मार देता हूँ मैं, इसको पिच्छू से जल्दी से मारना है इसको, मर ही जाने, छूटना मत। गया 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 गया। अब अपने को जाना है कहाँ, एक यहाँ पे भी मॉन्क है शायद, तक ये रहा, टैप करके बुलाता हूँ इसको, ये आगे आएगा और उसको भरता ही हूँ मैं। अब भागना है, सिस्टर को बचाना है पहले, डोर वही है। ओके क्या कर रहा है, चलना आगे, अभी कहाँ गया, अभी ये लगता है उसको बचाने गया जो मर गया है। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैं निकल ही जाता हूँ चुपचाप ही, वो उधर अपने साथी को देख रहा है किसने मारा, मैं भग जाता हूँ यहाँ से। चलो मैं तो निकल गया भाई, निकलो यहाँ से, सिस्टर को चेक करना है, उसको कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है क्योंकि वो भी अकेली बच गई यहाँ पर, हम और मॉन्क्स काफ़ी सारे घूम रहे हैं ये। चलो भागा जाए, जल्दी पहुँच जाए अंदर, सिस्टर का रूम यही है। It's me again. It's Robert. Thank goodness, I was so worried. I found out what Sister Sandrine was doing. But it's too dangerous for us to stay here now. Maybe I should call the police. You didn't call the police yet? I guess that's good for me. अच्छा हो क्योंकि हमको पकड़ती हो। I was in such a panic. I didn't know what to do. It's all right. With everything that's happened tonight, I can understand. I need to call my friend first, but then you should call the police. I'll wait with you until they arrive, but then I need to go. What I've discovered here, well, it will mean a lot to her. यार मतलब देख रहे हो गाइस, अगर ये पुलिस को फोन करती तो पुलिस हमको भी पकड़ लेती, अच्छे से बुलाई नहीं पुलिस को और हम बच गए। चलो सेव गेम के तरफ आ गए। तो गाइस आज के एपिसोड में अपने सेकंड मिशन भी क्लियर कर दिए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, जितना हो सके फ्रेंड फ्रेंड के साथ शेयर करिए, क्योंकि गाइस इसमें हमको बहुत सारे ऐसे सीक्रेट्स पता चल रहे जो हमको कोई कहीं नहीं बताता, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छा है गाइस। तो चलो मिलते हैं अपन नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू अगेन।